दोस्तों नमस्कार, सत श्री अकाल। तो आज हम देखेंगे कि ओला में एक दिक्कत है, उसको ठीक करना है। दिक्कत ये है कि ये वाला जो हेड है, ये जो डैशबोर्ड है इसका, ये आवाज़ करता है जब भी कोई अनियमित सड़क आती है, जहाँ कोई टोया वगैरह आता है, जहाँ कोई पैच आता है, तो ये हल्की सी खड़खड़ आवाज़ करता है। जहाँ तो ये आवाज़ प्लास्टिक से प्लास्टिक टकराने की हो सकती है, जहाँ इसकी फिटिंग प्रॉपर नहीं है, या फिर इसमें कोई दिक्कत है, कुछ है। ये साइलेंट गाड़ी है, तो जब इसकी आवाज़ आती तो बड़ी अनोइंग लगती है। मैं काफ़ी टाइम से सोच रहा था इसको ठीक करना है। तो मैंने पिछला वीडियो बनाया था पैनल कैसे आप अपने सेट कर सकते हो, वो वीडियो आप काइंडली चेक कर लीजिएगा। हाँ, इसको हम करने वाले हैं साउंड डैम्पिंग। साउंड डैम्पिंग से होगा ये कि जो हमें अनचाही आवाज़ें हैं यहाँ से जो आती हैं, खड़खड़ खुड़खुड़ की, जो पैनल आपस में टकराते हैं अनइवन रोड पर, जहाँ पैच वाली रोड पर, वो आवाज़ नहीं आएगी। इसको यहाँ से कुशनिंग मिल जाएगी। तो देखता हूँ उसको खोल कर कि साउंड डैम्पिंग शीट लगेगी या कोई और चीज़ से इसका हल निकलेगा। तो काम करेंगे सफाई से। तो पहले तो हमें ये वाले खोलने पड़ेंगे शीशे खुल जाएंगे। तो उसके बाद यहाँ पर नट है, यहाँ पर नट है, यहाँ पर नट है, 3 नट चाहिए। एंड आगे भी हो सकता है 1-2 नट हों, एंड बाकी प्लास्टिक टू प्लास्टिक वो क्लिप्स होते हैं, उनको खोलना पड़ेगा। बड़े आराम से सारा काम करना पड़ेगा। तो मैं आपको दिखाता हूँ, एंड इस वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, सो दैट कि आपको पूरी जानकारी मिल जाए कि अगर आपकी यहाँ पर कोई आवाज़ें वगैरह आ रही हैं खड़खड़ खुड़खुड़ की, तो वो ठीक हो जाएंगी। क्योंकि यहाँ पर देखिए प्लास्टिक बिल्कुल कॉन्टैक्ट में है, तो अगर थोड़ा बहुत भी ये बिल्कुल सेटिंग नहीं होगी तो ये आवाज़ करेगा। तो आज इसको ही हम ठीक करते हैं। तो आपको मैं स्टेप बाय स्टेप दिखाता हूँ। दोस्तों, तीनों नट खोलने के बाद अब इसको लिफ्ट करना है। ऐसे लिफ्ट करेंगे तो देखिए ढीला हो गया। यहाँ से लिफ्ट करना है एंड इधर की तरफ से लिफ्ट करना है। ये देखिए गैप आ गया ना। अब इसके आगे यहाँ पर कुछ क्लिप्स अटैच हैं, इसको बड़े प्यार से आपने खींच कर निकाल लेना है। ठीक है, दिखाता हूँ मैं आपको। ये देखिए बड़े प्यार से मैंने इसको लिफ्ट किया है, एंड ये यहाँ पर ऐसे क्लिप्स होते हैं, ये खुल गए हैं। यहाँ पे कोई भी पैडिंग वगैरह नहीं दी हुई, तो प्लास्टिक आपस में घिसता है एंड इससे आवाज़ आती है। तो हम अब करेंगे क्या, इसको डैम्पिंग करेंगे। यहाँ पर देखिए ये तरफ खुल गया, एंड इसको भी अब खोल लेंगे इसी तरफ। दोस्तों, मैंने इधर की तरफ का भी खोल लिया एंड ये ढीला हो गया है। अब इसको हम उतार लेंगे। 4-5 हो सकता है कि तार वगैरह आपस में क्लिप्स के साथ अटैच हों, तो उसको भी हम प्लग एंड प्ले वाले जो होते हैं सॉकेट्स, उनको उतार लिया जाएगा। एंड उतारने के बाद मैं अंदर जाकर एंड सारा काम करूँगा। तो ये वाला पार्ट आपने खोल लेना है, जो यहाँ पर होता है। इसे आप सारी तारें सेस कर सकते हैं। ये जो क्लिप्स हैं इनको आप रिमूव कर सकते हो, अदरवाइज ये नहीं आएगा बाहर। एंड इसमें स्पीडोमीटर की तार भी होती है, एंड जो स्क्रीन है उसकी तारें भी हैं। तो ये वाले भी हैं, इनको भी आप पुश कर खींच लीजिए, ये सारे रिमूव हो जाएंगे। तो दोस्तों, डैशबोर्ड की स्क्रीन को उतारने के बाद ये ऐसा लगता है देखने में। तो ये है अपने पिछली ब्रेक का ब्रेक फ्लूइड का टैंक, ये है अगली ब्रेक का ब्रेक फ्लूइड का टैंक, ये अपना हैंडल है। ये यहाँ से ये पाइप जाती है जो हाइड्रोलिक ब्रेकिंग का काम करती है, तेल जाता है इसमें से। ये है हमारी हेडलाइट, एंड इसमें है पीछे हीट सिंक, सो दैट की लाइट ठंडी रहे। बाकी ये हैंडल है अपना। अब हम खोजेंगे अगर कोई नट वगैरह ढीला है तो हम उसको करेंगे टाइट, एंड उसके बाद हम यहाँ पर करेंगे डैम्पिंग। 1 साइड डैम्पिंग करेंगे, सो दैट कि अगर कोई किच की आवाज़ आती है प्लास्टिक के आपस में घिसने की, तो वो रिमूव हो जाए। एंड इसको करना इस हिसाब से है कि इसकी फिटिंग में फ़र्क ना आए।
तो अभी मैं देखता हूँ कि डैम्पिंग शीट का यूज़ किया जा सकता है कि डबल साइडेड टेप का यूज़ किया जा सकता है। दोस्तों ये हमने डैशबोर्ड को उतार लिया है, जो ऊपर का फ्रंट कवर होता है। आपको पता है ये हमारी ये स्क्रीन है, तो इसके ऊपर गार्ड वगैरह सब कुछ लगा हुआ है। तो ये हमारी 7 इंच की स्क्रीन है, ये बटन्स हैं, इधर भी हैं इधर भी। तो ये मैंने नट्स टाइट कर लिए हैं, इनमें कोई दिक्कत नहीं थी, ये बिल्कुल ठीक था, टाइट थे। एंड चिक चिक चू चू की आवाज़ जो है वो आती है यहाँ से। ये देखिए, ये पार्ट जो दूसरा वाला पार्ट है जिसके ऊपर बैठता है, इसमें कोई भी पैडिंग या कुशनिंग नहीं है। तो जब भी रोड का पैच खराब आता है तो शॉकर जो होता है वो सारा अपने ऊपर लेता है जो डिस्टरबेंस होती है रोड की, एंड ऊपर ट्रांसफ़र करता है। हैंडल के साथ ये भी वाइब्रेट करता है हल्का हल्का। तो यहाँ पर थोड़ी सी कोई रबड़ या कुशनिंग होनी चाहिए थी, कंपनी ने नहीं दी, जो कोई बात नहीं, हम किस लिए हैं, हम इसका हल निकालेंगे। तो अभी हम यहाँ पर हल्का हल्का सा लगाएंगे। यहाँ पर मैंने डैम्पिंग शीट यूज़ करने का सोचा था, लेकिन डैम्पिंग शीट जो है उसमें उसकी मोटाई थोड़ी ज़्यादा होती है। डैम्पिंग शीट मैं उसकी बात कर रहा हूँ जो हम कार में लगाते हैं, साउंड डैम्पिंग शीट। लेकिन उससे इसकी जो फिटमेंट है उसमें थोड़ी सी मुश्किल आएगी, फिटिंग ख़राब हो जाएगी। हमें पतली सी चीज़ लगानी है सो दैट कि ये ज़्यादा मोटा ना हो जाए एंड जो इसका लॉक होने का मैकेनिज्म है वो ख़राब ना हो। तो इसी कारण हम इसमें यूज़ करने वाले हैं डबल साइडेड टेप। एक साइड हम इसके साथ चिपका देंगे एंड दूसरी साइड के ऊपर कवर लगा रहने देंगे। अगर दूसरी साइड भी खोल देंगे ये तो पक्का फिक्स हो जाएगा। तो मैं आपको दिखाता हूँ मैं कौन सी यूज़ करने वाला हूँ, एंड अगर आप यूज़ करना चाहते हो कौन कौन सी यूज़ कर सकते हो। दोस्तों ये है टेप्स, ये 3M की है, ये 1 इंच की है, एंड ये आई थिंक 1/4 ऑफ इंच है। ये है निपन टेप, ये भी ठीक कंपनी की, अच्छी कंपनी की है। ये भी 3M की तो बेस्ट होती है। तो इसकी मोटाई ज़्यादा है, इसको हमें बिल्कुल पतला पतला काटना पड़ेगा। बट इसमें प्रॉब्लम ये है कि ये है ग्रे कलर की, एंड ये जो अपना ऊपर कवर है ये है ब्लैक कलर का। एंड मोस्टली ब्लैक कलर सबके साथ मैच हो जाता है। अगर आपका स्कूटर वाइट है, रेड है, येलो है तो ऑलमोस्ट ब्लैक कलर में मैच हो जाएगा। एंड ये वाली है ब्लैक टोन में, तो है भी पतली, हमारा काम आसान हो जाएगा। इसको हम लेकर थोड़ा थोड़ा सा लगा देंगे। तो बाकी तो आप वीडियो में देख लोगे हम कैसे लगाएंगे। इसको लगाकर आपने लगाना है हल्का हल्का, ज़्यादा नहीं कर देना कि सारी इसकी फिटिंग ख़राब हो जाए, बाद में आपको सारी उतारनी पड़े। तो मैं पहली बार ट्राई करने वाला हूँ, हो सकता है कि मुझे थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगे, बट आपके लिए मैं वीडियो इसलिए आ रहा हूँ सो दैट कि आपको एक रेफरेंस मिल जाए एंड आप अपना काम आसानी से कर सको। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती हो तो इसको लाइक करना मत भूलिएगा, काफ़ी एफर्ट लगते हैं। काम स्लो होता है जब हम वीडियो करते हैं ना, थोड़ा काम स्लो होता है, लेकिन हम आपके लिए थोड़ा सा काम आसान करेंगे। अगर आपको भी ऐसी दिक्कत आती है तो आप भी ऐसा काम कर सकते हो। तो अभी तक जब मैं वीडियो पोस्ट करूंगा, अभी तक कंप्लीट वीडियो किसी ने नहीं डाला कि कैसे इसको रिमूव करना है। अब लगाना शुरू करते हैं। एक चीज़ आप ध्यान रखिएगा, जब भी आप इसको कोई टेबल पे या ज़मीन पे रखें तो नीचे एक अच्छा सा कपड़ा जरूर रखें। ये मैंने माइक्रोफाइबर क्लोथ रखा हुआ है, काफ़ी हाई जीएसएम का, सो दैट कि इस पर निशान वगैरह ना आए, क्योंकि ये है भी बड़ा प्रीमियम टाइप का पेंट होता है तो स्क्रैच लग सकते हैं। सो आप ज़रूर कपड़ा रखिएगा कोई ना कोई।
तो दोस्तों हमने लगाया है इन पैचेस सो दैट कि इसको कुशनिंग भी मिल जाए एंड हमारी फिटिंग भी ख़राब ना हो। इसको हम इसके ऊपर जाकर ऐसे प्लेस कर देंगे, जैसे ये था वैसे हो जाएगा। एंड अब प्लास्टिक टकराएगा नहीं, किच किच कुछ कुछ की आवाज़ नहीं आएगी। आगे भी लगाया है, इधर भी लगाया है एंड पीछे जहां हमने खोला था 4-5 कंपार्टमेंट वहां पर भी प्रॉपरली लगा दी है। यहाँ से लेकर एंड यहाँ तक पूरा एक पीस लगा है, बाकी जितनी ज़रूरत थी उतना लगाया गया है। अभी हमने ट्राई किया है, उम्मीद तो है कि पूरा काम करेगा बड़े अच्छे तरीके से, क्योंकि ऐसे हमने डैम्पिंग जो है वो पल्सर 220 में भी की थी, क्योंकि उसमें फेयरिंग है बाइक की तो वो भी रेटल करती है। तो वो हमने यूज़ किया था तो काफ़ी बढ़िया रिजल्ट रहा उसका। वो जो पैनल है आवाज़ नहीं करता था, तो होप है इसमें भी सेम रिजल्ट आएगा। ये स्कूटर शांत है, इसलिए ये हल्की हल्की सी आवाज़ें भी कई बार नोटिसेबल होती हैं एंड आपको इरिटेट करती हैं, इसीलिए हमने इसको खोला है। एंड मेरे काफ़ी दोस्त सब्सक्राइबर कह रहे थे कि हमें ये जो टॉप कवर है स्क्रीन का ये खोल के बताइए, क्योंकि ये काफ़ी ज़रूरी है खोलना, क्योंकि इसके नीचे हमारे डिस्क ब्रेक का ऑयल टैंक है। 2 डिस्क ब्रेक हैं, आगे की एंड पीछे की, एंड दोनों के टैंक यहाँ से ही सेस होंगे। एंड उसके बाद अगर आपने प्रोजेक्टर लाइट की थोड़ी सी एडजस्टमेंट करनी है, ऊपर नीचे करना है, तो भी ये भी यहाँ से ही होगा। बाकी और कोई चीज़ नहीं है इसके नीचे। इसको आप वैसे मत छेड़िएगा, स्क्रीन वगैरह लगी रहने दीजिए। बस ऐसे जैसे हमने 4-5 कलम खोले हैं वैसे ही आपने सेट कर देने हैं। वो भी मैं सेटिंग की आपको वीडियो दिखाता हूँ। ऐसे ही हमने इसके ऊपर बिठा देना है जैसे हमने उतारा था। एंड जहाँ जहाँ से हमने ये प्लग उतारे थे तो वैसे ही लगा देने हैं, यहाँ पर ये वाला नहीं ये वाला। तो ये कर मैं आपको दिखाता हूँ कैसे फिटिंग होगी एंड कैसे तैयार होकर हमारा स्कूटर लगता है। दोस्तों जैसे हमने पार्ट्स को उतारा था वैसे ही लगा दिया है एंड अब देखिए कोई भी आवाज़ नहीं है चिक चिक की चुक चुकी। अब यहाँ पर कुशनिंग हो गई है, यहाँ पर कुशनिंग हुई, सभी तरफ कुशनिंग हमने कर दी है। इससे होगा कि प्लास्टिक के जो आपस में पैनल रगड़ते थे एंड चिक चिक चुक चुकी आवाज़ करते थे, वो अब आवाज़ें नहीं आएंगी। तो आई थिंक ये इंडिया का पहला ओला S1 Pro है जिसमें पैनल डैम्पिंग हुई है। अगर आपको भी ऐसी कुछ शिकायत है तो आप उस पैनल को खो के डैम्पिंग कर सकते हो। डैम्पिंग का मीन्स कि आप डबल साइडेड टेप फॉर्म टेप लगा सकते हो, जिससे पैनल्स को आपस में कुशनिंग मिलेगी एंड वो आवाज़ नहीं करेंगे। तो प्रोडक्ट तो अच्छा है ओला का, लेकिन कुछ चीज़ों का ध्यान देना चाहिए सो दैट कि ये और भी प्रीमियम लगे। तो होप करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, आपने एंड तक देखा होगा। एंड ऐसे वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। हमारे पास पल्सर 220 भी था, मैंने जैसे को बताया, उस पर भी हमने साउंड डैम्पिंग की थी, जिससे वो उसकी जो फेयरिंग की नॉइज़ थी वो काफ़ी कम हो गई थी। तो आप भी कर सकते हो, अगर कहीं से भी आपको आवाज़ ऐसी लगती है आती है तो आप कर सकते हो। एंड अगर आप ऐसी शाइन चाहते हो अपने स्कूटर पर, चाहे वो किसी भी कलर का हो, तो आप नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन में प्रोडक्ट्स हैं ज़रूको प्रीमियम के, आप ले सकते हो। एंड ये मैंने हैंड ग्रिप्स लगाए हैं, काफ़ी सॉफ्ट हैं एंड एंटी स्लिप हैं, तो काफ़ी बढ़िया रिस्पॉन्स करते हैं। इससे होता है क्या कि आपके जो ग्रिप है बड़ी अच्छी बनती है एंड सॉफ्ट है। तो ये ज़्यादा महंगे भी नहीं है, आप इसको लेना है तो इसका भी मैं व्हाट्सअप का नंबर दे दूँगा, ये अमेज़ोन पर अवेलेबल नहीं है। तो ज़रूको प्रीमियम के हैं ये भी, आप इनकी इंस्टाग्राम आईडी पर देख सकते हो या व्हाट्सएप पर जाकर इनको ऑर्डर दे सकते हो। तो काफ़ी बढ़िया है, मैं काफ़ी टाइम से यूज़ कर रहा हूँ। इनको यहाँ पर भी लगाया, मैंने अपनी बाइक्स पे भी लगाया हुआ है। तो जुपिटर, एक्टिवा सभी के ऊपर लग जाता है, ये यूनिवर्सल आते हैं, किसी भी आप स्कूटर बाइक पर यूज़ कर सकते हो, बड़ा अच्छा आपको कंफर्ट प्रोवाइड करते हैं। तो थैंक यू वेरी मच दोस्तों वीडियो देखने के लिए, एंड चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। थैंक यू वेरी मच।